नमस्कार दोस्तों, आज एक बहुत छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है। कुछ दोस्तों ने मैसेज के दौरान पूछा था कि जब वो चलते हैं, वॉक करते हैं तो घुटनों में से टक टक की साउंड आती है, क्रैकिंग साउंड आती है जॉइंट्स में से, नी जॉइंट में से। तो उसका क्या कारण है वो पूछ रहे थे। जस्ट एक डाउट क्लियर करनी है हमने, नॉलेज होनी चाहिए, जरूरी नॉलेज इज प्रिवेंशन, ज्ञान ही सब कुछ है। तो ये नोट कीजिएगा, इन केस घुटनों पे से अगर टक टक की साउंड आती है चलने पे और वो पेनलेस है, उसमें कोई दर्द नहीं रहता, तो वो बिल्कुल सेफ है, वो बिल्कुल नॉर्मल है, उसमें कोई चिंता की बात नहीं है। उसका कारण हम डिस्कस करते हैं। क्या होता है दोस्तों, जब जॉइंट स्ट्रेच होता है वॉकिंग के दौरान, जब जॉइंट स्ट्रेच होता है तो उसमें एक नेगेटिव प्रेशर की वजह से स्पेस क्रिएट हो जाती है। उस स्पेस में कोई एयर बबल फॉर्म हो जाता है, कुड भी कार्बन डाइऑक्साइड या नाइट्रोजन भी हो सकता है, और वो जब बर्स्ट करता है तो वो क्रैकिंग की साउंड प्रोड्यूस करता है, टक टक की साउंड तब आती है। और दोस्तों इन केस उसमें वॉक करते समय अगर साउंड आती है टक टक की और कोई दर्द नहीं रहता तो इट इज नॉर्मल, बिल्कुल सेफ है। जैसे एट टाइम्स हम फिंगर्स में प्रेस करके भी टक टक की साउंड निकालते हैं, तो इट इज जस्ट सेम थिंग। वैसा ये नी जॉइंट में भी हो रहा है। कोई आपका जॉइंट वीक नहीं है, कोई इसमें कोई नुक्स नहीं है, कोई इसमें मेडिकेशन की जरूरत नहीं है। और लेकिन सेकेंडली, अगर ये साउंड आती है टक टक की क्रैकिंग साउंड नी जॉइंट में, और साथ में अगर पेन भी है और दर्द भी है, तो वो चिंता का विषय बन सकता है, क्योंकि वो एक आर्थराइटिस की बिगिनिंग कह सकते हैं। आर्थराइटिस कुड भी ऑस्टियो आर्थराइटिस की बिगिनिंग है, एट टाइम्स रिमोटाइड भी हो सकता है। तो वो आएगा टेस्ट के दौरान, एक्सरे चाहिए हमें, एमआरआई स्कैन चाहिए, जिससे ये कंफर्म हो जाए कि वो आर्थराइटिस है। वो क्यों होता है दोस्तों, वो भी टक टक की साउंड आती जरूर है, लेकिन एट टाइम्स क्या होता है, वो कार्टिलेज घिस सकता है। कार्टिलेज इज अ टिश्यू इनसाइड द, जो कि बोन्स में चेंज होता है। बच्चों में कार्टिलेज होता है, एज द किड ग्रोज, जैसे वो बड़े होते हैं तो बोन की फॉर्म ले लेता है। तो कुछ कार्टिलेज टिश्यूज जो रह जाते हैं अंदर, वो अगर घिस जाते हैं तो उस कारण से दर्द रहता है, पेन रहता है। तो इन दैट केस मेडिकेशन की जरूरत है। और मे बी आर्थराइटिस के ऊपर एक नेक्स्ट कुछ वीडियोस में डालेंगे, हम डिस्कस करेंगे इन डिटेल। इन केस अगर दर्द रहता है तो आर्थराइटिस के क्या सिम्टम्स हैं, साइन एंड सिम्टम्स, उसकी क्या पहचान है, और उसमें होम्योपैथिक में क्या मेडिसिन अवेलेबल हैं। क्यों होम्योपैथिक पेन किलर्स हम दे सकते हैं, वो भी बिल्कुल सेफ हैं। तो विल डिस्कस इन डिटेल इन मे बी इन द नेक्स्ट फ्यू वीडियोस। आज सिर्फ ये डाउट क्लियर करनी थी कि इन केस क्रैकिंग साउंड आता है नी जॉइंट में से ऑन वॉकिंग, टक टक की साउंड आती है, तो दोस्तों बिल्कुल नॉर्मल है, घबराने की कोई बात नहीं है, चिंता की कोई बात नहीं है। तो विश यू ऑल द बेस्ट, हैव अ नाइस डे, एंजॉय योरसेल्फ, गॉड ब्लेस।